हेलो दोस्तों, आज मैं बात करूंगा जेडेक्स सिरप के बारे में। जेडेक्स सिरप का यूज़ सूखे खांसी के लिए करते हैं। इसका उपयोग खांसी नहीं ठीक हो रहा है तो उसमें करते हैं। इसके इंग्रेडिएंट का बात करूं तो यह इसमें डेक्सामेथासोन और क्लोरोफेनामाइन होता है। इसकी कंपनी की बात करूं तो यह डॉक्टर रेड्डी फार्मा के द्वारा आती है, जिसकी प्राइस 191 रुपये होती है। ये किनको नहीं लेना चाहिए? जेडेक्स सिरप जिनको शुगर है उनको नहीं लेना चाहिए।